स्टडी करने के लिए तुम्हें हार्वर्ड का स्टूडेंट बनने की जरूरत नहीं है और वहाँ के स्टूडेंट तुमसे ज्यादा स्मार्ट भी नहीं है। बस वो ये 4 टेक्निक यूज करते हैं जिससे वो 99% लोगों से ज्यादा नॉलेज ऑब्जॉर्व कर पाते हैं। और चौथे वाली तो मेरी फेवरेट है। चैप्टर पढ़ने के बाद सिर्फ 30 मिनट के लिए बुक बंद करो और अपने दिमाग को मजबूर करो कि वो की कॉन्सेप्ट्स याद करे। फिर 5 क्वेश्चन लिखो और उनके आंसर सोच कर दो, बिना नोट्स ओपन किए और बिना किसी बहाने के। इससे आप जो भी पढ़ोगे वो आपके ब्रेन में स्टोर हो जाएगी। आपको कुछ सीखना है तो सबसे पहले पढ़ना इंपॉर्टेंट है, और अगर एक्सपर्ट बनना है तो दूसरों को सिखाना पड़ेगा। सबसे पहले एक आईने के सामने खड़े हो जाओ और जो टॉपिक तुमने अभी पढ़ा था उसे एक्सप्लेन करो। लाइक सोचो कि सामने 5 साल का बच्चा है और तुम्हें उस टॉपिक को उसे समझाना है। बहुत लोग क्या करते हैं, सोचते हैं कि आज 3 से 4 घंटे पढ़ूंगा, फिर 2 मिनट पढ़कर फोन देखने लग जाते हैं। आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। प्लान बनाओ कि 50 मिनट ये टॉपिक पढ़ूंगा, फिर 10 मिनट का ब्रेक लूंगा और उस ब्रेक में आपको बिल्कुल भी फोन नहीं देखना है। चाहो तो बाहर वॉक पर चले जाना और इसी को आपको रिपीट करते जाना है। ये पॉइंट सबसे इम्पोर्टेंट है और मेरा फेवरेट भी। हमारा ब्रेन हैबिट को किसी प्लेस से लिंक कर देता है। तो पढ़ने के लिए एक जगह ढूंढो, ऐसी जगह जहां आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। मैं अपनी बात बताऊं तो मैं जब घर पर पढ़ाई करता था तो कोई ना कोई घर का काम आ जाता था, तो मैंने इस प्रॉब्लम के लिए लाइब्रेरी जाना स्टार्ट कर दिया था। वहाँ मेरा कोई फ्रेंड भी नहीं था डिस्टर्ब करने के लिए, तो शांति से बस पढ़ाई करता था। तो अब मैंने तुम्हें वो 4 टेक्निक दे दी है जिससे तुम अपनी स्टडी को इम्प्रूव कर सको। और फालतू के रील्स स्क्रॉल करने के बजाय मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।